जॉब करने वालों का अपनी कैरियर में कोई ना कोई दिन तो बुरा होता ही है, मगर किसी का दिन इतना भी बुरा ना हो जितना इस बेल्जियम के F-16 जेट के टेक्नीशियन का हुआ। एक जहाज पे लगे M61 गन की 20 mm की बुलेट तकरीबन $30 की होती है, मगर ये अरबों के जहाज को जमीन पे गिरा देती है। और अगर यही गोली आपके अपने जहाज को तबाह करने का बायस बन जाए तो इससे ज्यादा बुरा दिन आपका और क्या हो सकता है। ऐसा ही हुआ बेल्जियम के फ्लोरेंस एयर बेस के ऊपर 2018 में F-16 जेट की रूटीन मेंटेनेंस के दौरान एक टेक्नीशियन से गलती से जहाज की M61 गन चल गई। बदकिस्मती से इस जहाज के सामने और भी F-16 खड़े थे, जिनमें एक में रिफ्यूलिंग हो रही थी। गन के चलने से रिफ्यूलिंग वाले जहाज को आग लग गई। जब तक फायर फाइटर्स आते, जहाज हाई फ्लेमेबल फ्यूल की वजह से सारा जल चुका था और इसके साथ खड़े $18 मिलियन के एक और F-16 को भी आग लग चुकी थी। ऑफिशियल प्रेस स्टेटमेंट में मिस फायर का जिक्र नहीं किया गया। मीडिया को बस इतनी ही रिपोर्ट दी गई कि आग लगने की वजह से हमारे 2 जहाज जल के पकौड़ा बन गए, मगर खबर फैल ही गई कि टेक्नीशियन की गलती की वजह से $मिलियंस के 2 जहाज बेवजह ही जल के राख बन गए। खुशकिस्मती से इस इंसिडेंट में किसी की जान नहीं गई, मगर मुकम्मल इंक्वायरी करने के बाद टेक्नीशियन को सजा दी गई।